भाई साहब उतर जाओ। देखो आपके लिए एक ठो कुर्सी भी लाए हैं, उतर जाओ। आप ये 8 फीट के गेट पे चढ़ के बैठे हैं, आपको डर नहीं लग रहा है का है जी? और ये हमारे इसके मालिक, ये बिंदास अपना कंप्यूटर चला रहे हैं। हमारा बिल्ला ऊपर लटका हुआ देखिए। भाई साहब, भाई साहब आ जाओ। ओ भाई साहब, देखो भाई साहब के नखून। सर, ऑटोग्राफ चाहिए आपका, नीचे उतर जाइए। अरे यार,